दोस्तों, कैसे हो आप सब। आशा रखता हूँ सब खैरियत होगा। ये मेरे पास है जो एम्पलीफायर जो जिसका मैं आज ये मेरे बड़े टावर स्पीकर है उसके ऊपर उसका साउंड टेस्ट करने वाला हूँ। ये भी एक बड़ा 400 वॉट 400 पॉट वाला 8 मॉसफेट वाला एम्पलीफायर है जो मैंने खुद बनाया है। DIY प्रोजेक्ट के टाइप का ये एम्पलीफायर है जो मैं आपको खोल के भी अंदर से दिखा देता हूँ जो कैसा है। तो दोस्तों, इसका ये अंदर का लुक है। ये 8 मॉसफेट वाला है DX-999 कंपनी का, जो मैंने करीबन 5,000 रुपये में पूरा उसका बोर्ड परचेस किया था। और उसके अंदर मैंने ये 40040 10 एम्पियर का डेक्सा कंपनी का ट्रांसफार्मर लगाया हुआ है। और ये सारा किट उसके साथ में आता है। ये सब आप देख रहे हैं वो। और उसमें 6 कैपेसिटर है जो उसकी जगह पर आप 2 भी लगा सकते हैं। 10,000 mAh 63 वॉट या 10,000 mAh 100 वॉट के 2 कैपेसिटर लगाएंगे तो चलेगा। 6 का कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन अच्छा लुक देने के लिए उसने 6 लगाए हैं। तो मैं इस तरह के ये उसका बास ट्रबल का 4 ट्रांजिस्टर वाला उसमें बोर्ड दिया हुआ है, बास ट्रबल वाला। और कंपाउंडमेंट बहुत सारा यूज़ किया हुआ है, इसलिए उसका साउंड का क्वालिटी मैंने चेक किया हुआ है। सब बहुत पहले रिव्यू भी बनाया हुआ है। साउंड का क्वालिटी उसका अच्छा है। जो उसके पहले वाले एम्पलीफायर मैंने जो बताया उससे उसका साउंड क्वालिटी काफ़ी अच्छा है। तो मैं उसका साउंड टेस्ट करके आपको सुनाता हूँ। मुझे बस चेक करना है कि ये एम्पलीफायर जो मैंने टावर स्पीकर बनाए हैं उसके ऊपर ये कैसा साउंड देता है, यही मुझे चेक करना था। इसलिए मैंने उसको ओपन किया है और मैं उसके ऊपर साउंड टेस्ट करके आपको सुनाऊंगा कि उसका साउंड टेस्ट कैसा आता है। ये लिखा है PMPO 5000 वॉट है, लेकिन 5000 वॉट नहीं है। ये करीबन होगा तो 800 वॉट का होगा। तो अभी मैं उसका वायर कनेक्ट करके आपको उसका साउंड टेस्ट करके सुनाता हूँ। तो दोस्तों, मैं अभी उसका साउंड टेस्ट करने जा रहा हूँ। और ये मैं फिर से बता देता हूँ कि ये पुश बटन वाले जो आते हैं बहुत जल्दी बिगड़ जाते हैं, तो भी केयरफुल हो जाइए। कभी बिगड़ जाते हैं तो उसमें क्या होता है कि लेफ़्ट चैनल कभी बंद हो जाता है, राइट के चैनल भी कभी बंद हो जाता है, तो उसको ऑन ऑफ करने से ये चालू हो जाते हैं। लेकिन ये बिगड़ जाने का बहुत सारा प्रॉब्लम होता है उसके अंदर। अभी मैं उसका साउंड टेस्ट चालू करता हूँ।
to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow through the sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. तो दोस्तों यही साउंड टेस्ट था ये एम्पलीफायर का और ये टावर स्पीकर का। तो बहुत अच्छा आवाज़ था। मॉसफेट के जो उसका पहले का एम्पलीफायर था उससे तो बहुत ज़्यादा क्लियर आवाज़ है और कोई ज़्यादा बिना ज़रूरत का उसमें वाइब्रेशन नहीं है और ये किट भी बहुत अच्छा है। तो ये वीडियो मैं यहाँ समाप्त करता हूँ। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो। हो सके तो वीडियो को लाइक करना, कुछ कमेंट में भी लिखना। थैंक यू।